हेलो मित्रों, हूँ छू अंकुर सवाणी और आज हम बात करने वाले बोस्टन ग्रेनेड के बारे में। यहाँ पे हम बात करने वाले इस बार बोस्टन ग्रेनेड का वाटर टेस्ट करने वाले और साउंड टेस्ट दोनों आपको दिखाने वाले बोस्टन का। इससे अगले वीडियो में हमने पूरी डिटेल आपको दी थी बोस्टन ग्रेनेड के बारे में। अगर आप इस वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल में जाके देख सकते हो। करते हैं बोस्टन ग्रेनेड स्पीकर का वाटर टेस्ट करने से पहले आपको कुछ बातें बता दूं। अगर आप IP6 है ये, तो इसको इंश्योर कीजिएगा बहुत ज्यादा पानी में मत डुबाए रखे या ऐसा कुछ मत कीजिएगा। और जब भी आप ये स्पीकर का यूज कर रहे हो, बारिश में जा रहे हो, बारिश में भीग रहा है, तो ये जो है वो प्रॉपरली बंद होना चाहिए। अगर ये ओपन होगा तो आपका स्पीकर बिगड़ सकता है। इसको प्रॉपरली बंद करके ही रहना चाहिए। अगर ये ओपन होगा और पानी अंदर जाएगा तो ये बिगड़ सकता है। और IP6 है तो बहुत ज्यादा पानी में मत रखिए, जितना हो सके उतना कम रखें। तो चलिए आना इसका करते हैं हम वाटर टेस्ट के साथ साथ हम साउंड टेस्ट भी कर रहे हैं। चलिए पहले इसको ऑन कर देते। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. You're now connected to Boatstone Grenade. इसका वॉइस फुल कर देते हैं हम। Maximum volume. तो इसको पानी डालते हैं इसमें। पूरा पानी में कर दिया, फिर भी चल रहा है। आप देख रहे हो इसको वाटर में डुबा के रखा है, फिर भी चल रहा है। फाइनली हमने इसका वाटर टेस्ट कर दिया है स्पीकर का। अभी भी ये स्पीकर चालू है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप इसको ऑर्डर करना चाहते हो तो मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक डाली हुई है, वहां से जाके आप इसको ऑर्डर कर सकते हो। और इस स्पीकर के बारे में ज्यादा माहिती चाहिए तो आप मेरे यूट्यूब चैनल में जाके इस स्पीकर का अगला वीडियो आप देख सकते हो। इसमें पूरी स्पीकर के बारे में पूरी डिटेल मैंने दे चुका हूँ। तो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हो तो मेरे चैनल को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।